الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. ایک دفعہ آپ لوگ مل جل کے صلوات بھیج دیے. یہاں پر تقریباً سبھی لوگ تعلیم کے سلسلے میں جمع ہوئے ہیں اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہم سب کو گائیڈ کیا جائے کہ کس طرح سے اپنی ایجوکیشنل لائف کو اچھی طرح سے آگے بڑھا سکیں. ٹاپک تو ہمارا یقیناً اتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے کہ اس کو 15 منٹ میں سمیٹنا بہت مشکل کام ہے, لیکن بہرحال میں کوشش کروں گا کہ اپنی بات کو جتنی جلدی ہو سکے مکمل کر دوں. یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہم کو اس دنیا کے بعد کی زندگی بھی اختیار کرنی ہے. یعنی یہ دنیا یہیں پر ختم نہیں ہونے والی ہے. ہماری ساری کوشش ساری محنت اس دنیا کے لیے ہے, اور وہ دنیا کے جو اس دنیا کے بعد آنے والی ہے, جو اس دنیا سے زیادہ اہم ہے, جو اس دنیا سے زیادہ لمبی ہے اور جس دنیا میں یقیناً سب کو واپس جانا ہے, اس کے لیے بھی ضروری طور کے اوپر اور یقینی طور کے اوپر ہم سب کو تیاری کرنی ہے. سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم کو اپنی سوسائٹی کو زیادہ اچھے طور پر ڈیولپ کرنا ہے تو پھر ہم کو کیا چیزیں کرنی چاہیے. اگر آپ محسوس کریں تو اس بات کو تو یقیناً یہاں کے اوپر مکمل طور پہ نہیں بیان کیا جا سکتا, لیکن چونکہ ہمارے سامنے اکثر اسٹوڈنٹس ہیں یہ بات ضرور بیان کی جا سکتی ہے کہ اگر ہم کو اپنی سوسائٹی کو اوپر لے کر آنا ہے تو پھر سب سے پہلی چیز ہماری یہی ایجوکیشن ہے. اگر اس دنیا میں ہم کامیاب ہو گئے تو یقیناً ہمارا فیوچر روشن ہوگا, لیکن اگر ہم نے اس دنیا میں کوتاہی کی, جیسا کہ معمولاً ہوتا ہے کہ انسان تھوڑی سی پڑھائی کے بعد اپنے کو بہت بڑا عالم سمجھنے لگتا ہے, کچھ تھوڑی بہت معلومات حاصل ہو جانے کے بعد سمجھنے ہی لگتا ہے کہ بس اب اس دنیا میں ہم سے زیادہ کوئی جاننے والا نہیں ہے. مجھے جملہ بہت اچھا لگا تھا, ایران میں اس وقت ایک بہت ہی بڑے مفسر ہیں قرآن مجید کی تفسیر کرنے والے آیت اللہ جوادی علی, انہوں نے ایک دفعہ اپنے لیکچر میں یہ بات کہی تھی کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ اگر کسی یونیورسٹی سے باہر نکل رہا ہے اور یہ سوچ رہا ہے کہ آج کے دن میری ایجوکیشن کمپلیٹ ہو گئی, تو پھر اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کی زندگی کی جہالت کا پہلا دن شروع ہو گیا. اس لیے کہ کسی کی بھی تعلیم کبھی مکمل ہو ہی نہیں سکتی. ہم کو یہ نہیں سوچنا ہے کہ ہماری تعلیم یہاں تک تھی, اس کے بعد پھر اب ہم مثلاً بیچلر ہو گئے, مثلاً ہم ماسٹر ہو گئے, مثلاً ہم نے ڈاکٹریٹ کر لیا, ڈاکٹر ہو گئے, تو اب اس کے بعد ہماری تعلیم, ہماری ایجوکیشن رک گئی. یہیں پر سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. لہذا کبھی کسی موقع پر یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اب ہماری تعلیم پوری ہو چکی ہے, اب ہم کو آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے, اپنی ایجوکیشنل لائف میں کامیابی کے لیے جو چیزیں اسلام نے بیان کی ہیں وہ تقریباً 4 ہیں, اگرچہ کئی بہت زیادہ ہیں لیکن ہم سب کو تو نہیں سب بیان کر سکتے. جو 4 امپورٹنٹ چیزیں ہیں کہ جو اسلام کی نگاہ میں انسان کی ایجوکیشنل لائف میں اس کی سکسیس کے لیے ضروری ہوتی ہیں, ان کو میں یہاں پر بیان کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ اس کے ذریعے سے ہمارا جوان, ہمارا اسٹوڈنٹ, ہمارے بھائی, ہمارے برادران, ہمارے دوست, یہ سب اپنی زندگی کو کامیاب بنا سکیں. اس لیے کہ فیوچر آپ ہی لوگ کے ہاتھ میں ہے. جتنا آپ اپنے کو اچھا بنائیں گے اتنا ہی ہماری سوسائٹی کا فیوچر اچھا ہوگا, لیکن اگر خدا نخواستہ ہم نے اپنے کو نہیں اچھا بنایا
तो खुद ऑटोमेटिकली हमारी सोसाइटी फ्यूचर में जब पहुंचेगी तो उस मौके के ऊपर उतनी अच्छी नहीं होगी कि जितनी उसको होना चाहिए। लिहाजा हमको अपनी तालीम की दुनिया में, एजुकेशन की जिंदगी में बहुत ज्यादा कोशिश करने की जरूरत है। सबसे पहली चीज कि जिसको इस्लाम ने बहुत अहमियत दी है कि जिसकी बिना पर इंसान अपनी जिंदगी में कामयाब हो सकता है, वो चीज इंसान की प्लानिंग है। कि जिसको आपने अगर तो सबसे पहले आने वाली स्पीकर ने भी इस बात को बयान किया, लिहाजा बहुत ज्यादा उस तरफ तो मैं नहीं जाऊंगा कि प्लानिंग की क्या अहमियत है, लेकिन वो तीन चीजें कि जिन तीन चीजों को उस स्पीकर ने नहीं बयान किया था, मैं बयान किए देता हूं कि ये प्लानिंग करता कैसे है इंसान। ये भी एक बहुत बड़ा मसला है कि इस्लाम ने इस प्लानिंग के लिए क्या तरीका बताया है। हमको मालूम है हम चाहते हैं, मसलन हम डॉक्टर बनना चाहते हैं, हम इंजीनियर बनना चाहते हैं, हम एक लेक्चरर प्रोफेसर बनना चाहते हैं, लेकिन ये प्लानिंग करेगा कैसे इंसान। जो तीन तरीके बयान किए हैं कि इन तीन रास्तों से तुम अपनी प्लानिंग को सेट कर सकते हो, सबसे पहली चीज इंसान के लिए एक्सपीरियंस और हिस्ट्री है। ये दोनों चीजें बहुत अहमियत रखती हैं। इंसान जाके मालूम करे उन लोगों से कि जिन लोगों ने इस रास्ते को तय किया है वहां तक पहुंचे। अगर हमको इंजीनियर बनना है तो जो इंजीनियरिंग कर चुका है उससे जाकर पूछे क्या मुश्किलात हुई, क्या फायदे हुए, कितने तुमको आगे बढ़ने का मौका मिला, कितनी तुमको ज्यादा तौर के ऊपर मेहनत पड़ी, ये सारी चीजें। और दूसरे हिस्ट्री मालूम करना बहुत जरूरी है। रवायतों में आया है कि जिस इंसान को अपने फ्यूचर में आने वाली मुश्किलात से बचने का शौक हो वो अपने पास्ट वालों की हिस्ट्री पढ़कर देख ले। हमेशा इंसान वही धोखा खाता है कि जिसको पता ही नहीं होता कि इस रास्ते पर चलने वाले लोग किन मुश्किलात से दोचार हुए थे। अगर उसको पता चल जाए हम जिस तरफ अपने कदम बढ़ा रहे हैं, इस कदम बढ़ाने वाले रास्ते के ऊपर क्या मुश्किलात आई थी, तो कभी ये इंसान नाकामयाब नहीं हो सकता और कभी भी ये इंसान धोखा नहीं खा सकता। सबसे पहली चीज उसके पास एक्सपीरियंस, जो लोग जिनके पास एक्सपीरियंस है उनके पास जाए और हिस्ट्री मालूम करे कि किस किस्म की मुश्किलात पास में आ चुकी है ताकि फ्यूचर में उनको फेस ना करना पड़े। सेकेंड थिंग, इस इंसान को यह भी देखना चाहिए कि किस चीज के सिलसिले में, ये सारी चीजें मैं प्लानिंग के लिए बता रहा हूं। दूसरी चीज उसको यह देखना चाहिए कि कौन कौन सी चीजें हैं कि जिन चीजों से उसको दिलचस्पी है। एक बहुत बड़ी यूपी में एक मसल आम लोगों के दरमियान मशहूर है कि एक साहब ने कहा कि मैं अपने बेटे को वकील बनाना चाहता हूं। तो पूछा भाई क्यों, वकील क्यों बनाना चाहते हो? कहा इसलिए कि मेरे कोर्ट ब्लैक जितने सब छोटे हो गए हैं, मैं चाहता हूं कि मेरा बेटा वकील बन जाए और ब्लैक कोर्ट्स को यूज करे। तो ये अगर थिंकिंग पैदा हो जाए कि बेटे को इसलिए वकील बनाना है, लॉयर बनाना है कि मुझको पसंद है, डॉक्टर इसलिए बनाना है कि मेरे पूरी फैमिली में सब डॉक्टर हैं, तो ये कोई मियार नहीं है। अगर हमारे पूरे खानदान में, मिसाल के तौर के ऊपर सारा खानदान अगर आप देख लीजिए सब लॉयर हैं, तो जरूरी नहीं कि उस एक पर्टिकुलर अपने बेटे को भी हम लॉयर बनाए कि जो नहीं लॉयर बनना चाहता, उसकी दिलचस्पी कहीं और है। मोस्टली ये बहुत ज्यादा होता है उन खानदानों में, उन फैमिलीज में कि जिनमें बिजनेस होता है। अब नया यंग जनरेशन है, नई जनरेशन है, उसको मसलन बिजनेस पसंद नहीं है, लेकिन बाप का ये इसरार है, बाप पूरी तरह से उसके ऊपर प्रेशर डाले हुए कि उसको बिजनेसमैन बनना है, तो जरूरी नहीं है। दिलचस्पी को जरूर देखना चाहिए कि उस वो क्या चीज लाइक करता है, किन चीजों की तरफ जाना चाहता है, उसकी मेंटेलिटी क्या है, वो किन चीजों को अपने लिए ज्यादा बेहतर समझता है। अलबत्ता इसके लिए काउंसलिंग वगैरह बहुत मुफीद चीज है, लेकिन प्लानिंग से पहले इसको जरूर मुअय्यन कीजिए कि किस तरफ हमको जाना है। थर्ड थिंग, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, प्लानिंग से पहले जिस चीज को हम बिल्कुल फरामोश कर देते हैं और फिर जब मुश्किलात आती हैं तब शरीयत के दामन में आते हैं, तब इस्लाम से आकर पूछते हैं, वो सबसे अहम चीज क्या है? जिस मौके के ऊपर प्लानिंग कर रहे हैं उसी मौके के ऊपर मालूम कीजिए कि इसके लिए हमारी शरीयत ने कितनी परमिशन दी है और कितनी परमिशन नहीं दी है। हम तो अपने पूरे जोर के साथ आगे बढ़े जा रहे हैं। अब जाहिर है कि जिस स्टूडेंट ने 16 साल की एज से 32 साल की एज तक पूरा अपना तकरीबन 16 साल पूरा खर्च कर दिया किसी एक चीज, किसी एक डिग्री को हासिल करने में, 32 साल की एज में पता ये चला कि वो जिस तरफ जा रहा था वो उसके लिए हराम काम था, अब आप बताइए कि उसके पीछे आने के कोई चांसेस हैं? नहीं है। इसलिए जरूरी है कि उसी एज में, कि जिस एज में आप प्लानिंग कर रहे हैं, मालूम कीजिए कि शरीयत ने क्या चीज आपके लिए हलाल की है, क्या चीज हराम की है। इसलिए कि यकीन जाने
ये जिस एज में इस वक्त आप हैं, ये एज दोबारा आपको नहीं मिलने वाली, ये चांस दोबारा आपके पास नहीं आने वाला, ये मौका दोबारा आपको नहीं मिलने वाला। तो जब जिंदगी में एक मौका मिल रहा है तो रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। क्यों हम शुरू ही में, स्टार्टिंग ही में जब काउंसलिंग कर रहे हैं तो जिस तरह से काउंसलर के पास जा रहे हैं उसी तरह से उन बुजुर्गान के पास भी जाकर पूछें कि जिनको शरीयत के बारे में मालूमात है कि आया हम इस तरफ जाएं या ना जाएं। तो अगर प्लानिंग के ही मौके पर हम इस तरह से अपनी लाइन को कंफर्म कर लें कि जिस तरफ हमको जाना है वो सही है या नहीं है, तो फिर हमको 30-32 साल की एज में जो मुश्किलात होने वाली हैं उन मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। सबसे पहली चीज प्लानिंग है कि जो इस्लाम कहता है कि इसके बगैर तुम आगे ना बढ़ना, पहले तुम मुअय्यन कर लो, तुम डिक्लेयर कर लो अपने लिए कि हमको क्या करना है क्या नहीं करना है, उसके बाद आगे बढ़ो। दूसरी चीज इस्लाम कहता है कि अगर तुमको तालीमी दुनिया में, अपनी एजुकेशनल लाइफ में तुमको कामयाब होना है तो तुमको हार्ड वर्कर होना बनना पड़ेगा। हमारे साथ मुश्किल क्या होती है कि हम बड़ी जल्दी थक जाते हैं, बहुत जल्दी हम अपने अंदर ये महसूस करते हैं कि बस अब पढ़ाई बहुत कर ली, अब ज्यादा काम नहीं कर सकते। मन तलबा सहर लयाली, जो चाहता है कि आम लोगों से अलग हटकर कुछ ऊपर आए, अगर कोई चाहता है कि आम लोगों ही की तरह से जिंदगी न गुजारे बल्कि उसकी लाइफ दूसरों से अलग हो, तो फिर उसके लिए जरूरी है कि रातों को जाग कर पढ़ाई करे। हमारे वहां क्या होता है, रात को जागते जरूर हैं लेकिन वो सेकंड थिंग छोड़ देते हैं, है कि नहीं? जबकि इस्लाम कहता है कि इंसान के लिए सिर्फ 3 सूरतों में रात में जागना सही है, और एक सूरत यही पढ़ाई है। पहले हमारे वहां ये थोड़ी नहीं होता है कि इंसान 2 बजे रात को सो रहा है ताकि 10 बजे सोकर उठे, 2 बजे तक किया क्या, रोड क्यों पढ़ते, पढ़ाई का मौका ही नहीं मिला। उनसे पूछे भाई तुम अगर 2 बजे तक जाग रहे हो, बाइक लिए रोड के ऊपर हो तो घर में किताब लेकर बैठ जाओ, कहीं घर में तो नहीं पढ़ सकते, तो अगर घर में नहीं पढ़ सकते तो घर में सो तो सकते हैं। अगर रात को 2 बजे तक रोड के ऊपर है, 10 बजे घर आ जाते, 11 बजे सो जाते, तो सुबह अर्ली मॉर्निंग उठकर पढ़ाई कर सकते थे। रात में पढ़ाई नहीं कर सकते तो सुबह उठकर तो पढ़ाई हो सकती है, 4 बजे उठ जाइए, 3 बजे उठ जाइए, 5 बजे उठ जाइए, 6 बजे उठ जाइए, 10 बजे उठना। कोई भी स्टूडेंट अगर अपनी लाइफ में सक्सेस चाहता है तो फिर उसके लिए जरूरी है कि वो अर्ली मॉर्निंग उठकर पढ़ाई करे, और अगर अर्ली मॉर्निंग वो सो रहा है तो फिर उसके लिए अपने फ्यूचर के बारे में मुतमईन हो जाना चाहिए कि हम फिर एक आम इंसान जैसे ही बन सकते हैं, एक आम इंसान से ऊपर नहीं आ सकते। अगर आम इंसानों से ऊपर आना है तो जिस वक्त सब सो रहे हो आप पढ़ाई कीजिए, जिस वक्त सब आराम कर रहे हो आप पढ़ाई कीजिए। अगर ऊपर आना है तो दूसरों से कुछ डिफरेंट होना होगा, अगर दूसरों से फर्क नहीं पैदा किया आपने तो फिर आप दूसरों ही की तरह से रह जाएंगे। तीसरी चीज, इसको इस्लाम ने बहुत ज्यादा, आप मैं इसको बाकायदा तरतीब के साथ इसलिए पेश कर रहा हूं कि जो चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी उसको हमने सबसे लास्ट में रखा है, और जो चीज इंपॉर्टेंट है कि उससे कम उसको हमने उससे पहले रखा है। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज है उससे, यानी सेकेंड लास्ट थिंग जो इस्लाम ने अहमियत के साथ पेश किया है, इसको पूरे गौर से सुनिएगा। कभी कभी आपने सुना होगा, न्यूज़पेपर्स में भी छपता है, खबरों में भी आता है, चैनल्स न्यूज चैनल्स के ऊपर भी आता है, मरीज लेकर आप पहुंचे डॉक्टर के पास, उसने कहा नहीं भाई इतना पैसा चाहिए नहीं तो हम ऑपरेशन नहीं करेंगे। अब आप तो पैसे को कलेक्ट करने के लिए, रुपए कलेक्ट करने के लिए इधर उधर दौड़ रहे, उधर पेशेंट मर गया, ये क्यों हुआ? क्या वो उस डॉक्टर के पास तालीम की कमी थी? क्या उस डॉक्टर के पास इल्म नहीं था, मालूमात कम थी उसके पास? नहीं, ये तो एमडी के पास हम लेकर गए थे। तभी आपने देखा होगा कि एक बेहतरीन किस्म की बिल्डिंग है, अभी सुना होगा आपने, बम्बई में तकरीबन 1.5 साल पहले एक बिल्डिंग थी जो 6 साल के अंदर गिर गई, कितने लोग मर गए। तो क्या उसके बनाने में जिस मौके के ऊपर अफराद को जमा किया गया था कोई इंजीनियर नहीं था क्या? क्या उसको बनाने के लिए जो अफराद लाए गए थे, जो काम करने के लिए लोग लाए गए थे, क्या उनके पास नॉलेज नहीं थी? नहीं, नॉलेज की कमी नहीं थी। कभी कभी आपने देखा होगा कि बेहतरीन किस्म का लेक्चरर प्रोफेसर वही चीज जब क्लास में पढ़ाता है तो नहीं अच्छी तरह पढ़ाता, जब ट्यूशन पढ़ाएगा तो बहुत अच्छा पढ़ाएगा। ना स्टूडेंट चेंज हुआ, ना बुक चेंज हुई, ना टीचर चेंज हुआ, लेकिन वही बातें क्लास में नहीं अच्छी तरह पढ़ाई जा रही हैं, ट्यूशन में अच्छी तरह पढ़ाई जा रही हैं। ये फर्क कहां से आया, कभी आप लोगों ने सोचा है ये फर्क कहां से आया? क्या उसकी नॉलेज में कमी थी, उसकी डिग्री में कमी थी, किस चीज में कमी थी? हम ये समझते हैं कि दुनिया में कामयाबी के लिए सिर्फ नॉलेज चाहिए, सिर्फ
एजुकेशन चाहिए, सिर्फ डिग्री चाहिए, जबकि हमारे वहां तालीम बाद में है, एजुकेशन बाद में है, तरबियत उससे पहले है। इस डॉक्टर के वहां तालीम थी, तरबियत नहीं थी। इस इंजीनियर के वहां तालीम थी, तरबियत नहीं थी, वह इसी बिना पर उसकी बनाई हुई बिल्डिंग गिर गई। इस प्रोफेसर लेक्चरर के वहां तालीम थी, लेकिन उसके वहां तरबियत में कमी थी। इस बिना पर इल्म होने के बावजूद वो स्टूडेंट्स को सही तरह से नहीं पढ़ा सका। मुश्किल कहां पर हो रही है? मुश्किल यहां पर हो रही है कि हमने तालीम का तो इंतजाम कर दिया या कर लिया, लेकिन अपने लिए तरबियत का इंतजाम नहीं किया। असल मुश्किल यहां पर हो रही है। हमको अपने को ट्रेन भी करना है, ट्रेनिंग लेनी है हमको इस्लामी तौर के ऊपर। ये मालूम करना है कि किस तरह से अखलाकी दुनिया में, किस तरह से अपने सुलूक की दुनिया में, किस तरह से अपने रहन सहन में, किस तरह से इन सारी चीजों में कैसे इस्लाम को लाया जाए। वरना इस्लाम तो यहां तक कहता है, पैसे की तो बात बहुत दूर की है। अगर तुम्हारे मुंह में जाने वाला लुकमा किसी दूसरे को जिंदगी दे सकता है तो तुम उसको लुकमा दे सकते हो। जिस वजू के लिए तुमको किसी जरूरत है, उस पानी को तुम किसी जरूरतमंद को देकर बगैर वजू के तुम किसी और तरीके से नमाज पढ़ो। क्यों कह रहा है इस्लाम? इसलिए कि तुमको ट्रेन किया जा सके, तुमको ट्रेनिंग दी जा सके। मुश्किल कहां पर हो रही थी? उस डॉक्टर के पास डिग्री तो थी लेकिन तरबियत सही नहीं थी। उस इंजीनियर के पास डिग्री तो है लेकिन उसके पास तरबियत नहीं है। जब तरबियत की दुनिया में भी हम मजबूत होते जाएंगे तो फिर हमारी सोसाइटी का इंजीनियर बेहतरीन इंजीनियर होगा, हमारी सोसाइटी का डॉक्टर एक सबसे बेहतरीन किस्म का डॉक्टर कहलाएगा, हमारी सोसाइटी का एक प्रोफेसर एक क्लास का प्रोफेसर कहलाएगा। क्यों? इसलिए कि उसके पास इल्म भी है, साथ में तरबियत भी। आप महसूस करें, परवरदिगार आलम ने जब हुजूर अकरम को जिम्मेदारियां दी हैं तो तालीम की जिम्मेदारी भी दी है, तरबियत की भी जिम्मेदारी दी है। लेकिन जब इस तरबियत का तस्करा किया तो तरबियत को तालीम से पहले रखा, यानी यह नहीं है कि पहले उनको पढ़ा दो फिर उसके बाद उनको ट्रेन करो। नहीं, पहले उनको ट्रेन करो और उसके बाद पढ़ाओ। इसलिए कि बगैर ट्रेनिंग के दी जाने वाली पढ़ाई इंसान के लिए खतरनाक हो जाती है। लिहाजा पहले तुम उसकी ट्रेनिंग का इंतजाम करो या अपने लिए ट्रेनिंग का इंतजाम करो और उसके बाद कहीं जाकर, क्योंकि वक्त भी कम है और चीजें ज्यादा है। लिहाजा देखिए, ट्रेनिंग के लिए पांच चीजें जरूरी होती हैं। सबसे पहली चीज, इंसान का अकीदा सही होना चाहिए। जिस अकीदे, जिस फेथ को वो फॉलो कर रहा है वो बिल्कुल राइट और सही होना चाहिए। दूसरी चीज, उसका टीचर भी अच्छा होना चाहिए। हमारे वहां ये भी एक अच्छी चीज है। मैं कई जगह कई मौकों पर एक बात कह चुका हूं लेकिन वक्त नहीं है, कि टीचिंग के सिलसिले में हमने जो ट्यूटर रखा है उस पर खास तवज्जो देनी चाहिए। हम इस पर, इसकी तरफ से बिल्कुल गाफिल हैं। तीसरी चीज, माहौल को अच्छा बनाना चाहिए। ये तीनों चीजें चूंकि हम स्टूडेंट से मुताल्लिक नहीं है लिहाजा हम इसको छोड़ रहे हैं। चौथी चीज भी हम लोगों से ताल्लुक नहीं रखती, हमारे पेरेंट्स से मुताल्लिक है, वो है सही हिदायत, सही गाइडेंस। और लास्ट चीज जो हम लोगों से मुताल्लिक है वो हमारे लिए क्या चीज है? वो हमारा एक आइडियल। अगर सही आइडियल है तो हम भी सही रस्ते पर चल पड़ेंगे, और अगर आइडियल सही नहीं है तो फिर नतीजा क्या होगा? कि हम तो इंजीनियर बन रहे हैं, बड़े बड़े बाल रखे क्रिकेटर की तरह से। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्रिकेटर की दुनिया अलग है, इंजीनियर की दुनिया अलग है, डॉक्टरेट की दुनिया अलग है, एक फिल्म की दुनिया अलग है। हमने फिल्मी स्टाइल में जिंदगी गुजारने वाले एक स्टार की को आइडियल बना दिया, उसके रस्ते पर चल पड़े। अगर आप अपनी लाइन की कोई बात उससे पूछे तो उसको पता नहीं है। इनके अखलाकियात को आप देखिए, इसका सबसे उम्दा जवाब आयतुल्लाह मिसबाह यकीन ने अपनी किताब में लिखा है कि अगर तुमको आइडियल बनाते वक्त ये देखना है कि किसको आइडियल बनाए, तो ये देखो कि तुम जिस लाइन के ऊपर चल रहे हो उस लाइन के ऊपर उसको लाकर रख सकते हो या नहीं रख सकते हो। हम एक डॉक्टर बनने जा रहे हैं तो डॉक्टरेट की दुनिया में हम उस फिल्म स्टार को लाकर नहीं रख सकते। हम इंजीनियर बन रहे हैं उस दुनिया में उस क्रिकेटर को लाकर नहीं। तीन ही लोग ज्यादा खतरनाक हैं, तीन लोग आइडियल बनते हैं, या पॉलिटिशियन, या फिल्म स्टार, या क्रिकेटर, क्रिकेटर या आप कह लीजिए कि स्पोर्ट्समैन। ये तीन किस्म के अफराद ही इंसान के लिए ज्यादा आइडियल बनते हैं और ये तीनों ही खतरनाक हैं। आप इन तीनों को देख लीजिए। पॉलिटिशियन तो सब जानते हैं कि उनके बारे में क्या क्या मुश्किलात हैं, फिल्म स्टार्स का हाल तो आप खुद जानते हैं कि क्या क्या हो रहा है। तो इनकी एक चीज को आपने अच्छा देखा, इनको अपना आइडियल बना लिया, जबकि इनकी 10 चीजें ऐसी खराब हैं कि अगर उनको आपने मालूम कर लिया तो यकीनन आप उनसे नफरत करने लग जाएंगे। इसीलिए अल्लाह तक जी एक दफा सलवा भेज दें।
मैं जल्दी ख़त्म कर रहा हूँ, ठीक है, आप लोगों को टाइम देर हो रही है। बहरहाल ये खुद एक मुस्तकिल टॉपिक है कि किसको आइडियल बनाना चाहिए और किस तरह से इंसान को अपनी इस दुनिया में अपनी इस्लाह करना चाहिए। सिर्फ एक जुमला आखिर में अर्ज कर दूं कि दुनिया में अगर कोई आइडियल बन सकता है तो सिर्फ वो बन सकता है कि जिनको परवरदिगार आलम ने मासूम बनाया है। गैर मासूम किसी के लिए आइडियल नहीं बन सकता, ये याद रखिएगा। हाँ, ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत उसकी चीज़ें हमको पसंद आ जाएं, लेकिन आइडियल अगर किसी को बनाना है तो सिवाय अहले बैत अथार के दुनिया में कोई आइडियल नहीं बन सकता। और लास्ट थिंग कि इंसान को अगर अपनी एजुकेशनल लाइफ में सक्सेस हासिल करनी है तो सबसे अहम चीज ये है कि वो सारी चीजों को इख्तियार करे। अच्छी होना चाहिए, प्लानिंग अच्छी होना चाहिए, हार्ड वर्किंग होना चाहिए, सारी चीजें अच्छी हों, लेकिन इसके साथ साथ खुदा पर भरोसा होना चाहिए। हमारे वहां जिस चीज की सबसे ज्यादा कमी है यही चीज है। हम तो बहुत अच्छे पढ़ाई में हैं, हमको क्या करना है? आप ये देखिए, बड़ी मुश्किल यहीं पर होती है। जब एग्जामिनेशन का जमाना आता है तो दो तरह की सूरतें दिखाई देती हैं, या तो मस्जिदों में बहुत भीड़ हो जाती है, देखा होगा आपने, क्यों मस्जिद में आ रहे हैं? इसलिए ये खुदा सिर्फ इन्हीं दिनों में आपकी जरूरत का है, बाकी दिनों में खुदा की आपको जरूरत नहीं है? नहीं, खुदा की जरूरत हमेशा है, साल के हर हिस्से में, जिस भी हिस्से में। और मस्जिदों में एग्जामिनेशन के जमाने में ज्यादा आना इस बात की अलामत है कि इस इंसान ने साल भर खुदा पर भरोसा नहीं किया है, वरना साल भर ही भरोसा अगर खुदा पर था तो हमेशा आता, या उल्टा हो जाता है। कुछ लोगों को इतना ज्यादा अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस इतना ज्यादा है कि अब उनको खुदा की सूरत ही नहीं रह गई। खुदा क्या करेगा? मैंने तो इस कॉपी, इस अपने टेक्स्ट बुक की एक एक चीज को बिल्कुल पूरी तरह से अपने दिमाग में बिठा लिया है, कौन रोक सकता है मुझको फर्स्ट आने से? यहीं से इंसान गुमराह होता है। हमको इसलिए नहीं खुदा पर भरोसा करना है कि फर्स्ट आना है, हमको इसलिए नहीं खुदा की बारगाह में जाना है कि अच्छी तरह से हमको कामयाब होना है, बल्कि इसलिए हमको खुदा पर भरोसा करना है कि खुदा ही के लिए हम पढ़ाई कर रहे हैं, खुदा ही के लिए हम इंजीनियर बन रहे हैं, खुदा ही के लिए हम डॉक्टर बन रहे हैं। जब ये तसव्वुर हमारे जहन में पैदा हो जाएगा कि हमने ये सारा काम खुदा के लिए किया है, तो खुद ब खुद खुदा के बंदों की खिदमत का जज्बा भी पैदा हो जाएगा। फिर वो सारे मसाइल जो पैदा हो रहे थे हमारी सोसाइटी में, वो सब धीरे धीरे खत्म होते जाएंगे, इसलिए कि खुद ब खुद हमारी सोसाइटी उस तरफ बढ़ने लग जाएगी कि जिस तरफ हम सबको बढ़कर जाना है। इसलिए कि आप जानते हैं, हम सब यकीनन जितनी भी पढ़ाई कर लें, जितनी भी कोशिश कर लें, जितनी भी मेहनत कर लें, जब तक के परवरदिगार आलम की तौफीक शामिल हाल नहीं होगी, कोई इंसान इस दुनिया में कामयाब नहीं हो सकता। किसी भी लाइन की आप बात करें, किसी भी एजुकेशन के सिस्टम की आप बात करें, वहां पर जब तक खुदा पर आपको भरोसा नहीं है तब तक आप कामयाब नहीं हो सकते। हम सबको इसलिए भी मेहनत करना है कि जब कोई हुकूमत कायम की जाती है तो उस हुकूमत में जहां एडमिनिस्ट्रेटर की जरूरत होती है, वहीं पर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, प्रोफेसर्स, हर तरह की जरूरत होती है। तो जब एक आखिरी हुकूमत कायम होनी है कि जो आखिरी हुकूमत उस वक्त कायम होगी कि जब इमाम आएंगे, तो उस मौके के ऊपर भी आखिर मरीजों के लिए डॉक्टर्स की जरूरत है या नहीं है? आखिर उस मौके के ऊपर भी इंजीनियर्स की जरूरत है या नहीं है? यकीनन हजरत की इनायत से सबकी अकलें कामिल हो चुकी होंगी, लेकिन बहरहाल हमको अपनी जिम्मेदारी को मुकम्मल करना है। जिस अंदाज में हम अहले बैत अथार के इस आखिरी वारिस की तैयारी कर रहे हैं, उन तैयारियों में ये चीज भी शामिल कर लेनी चाहिए कि अगर हम हजरत का इंतजार कर रहे हैं तो एजुकेशनल लाइफ में भी पूरी तरह से मेहनत करेंगे, ताकि अगर हजरत को किसी तरह के हुक्म की जरूरत महसूस हुई तो हमारा इंतखाब करके हमको हुक्म दे सकें। क्योंकि यहीं पर हमारा जलसा खत्म हो रहा है, लिहाजा चलिए हम सब मिलकर अपने परवरदिगार की बारगाह में अहले बैत के तवस्सुल से दुआ करें। इलाही बिहक ज़हरा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सर मुस्तौदा फीहा। खुदावंदा इमाम असर के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको इमाम असर के मुखलिस गुलामों में शुमार फरमा। खुदारा हम सबको खिदमत दीन, खिदमत अहले बैत, खिदमत कुरान की तौफीक इनायत फरमा। खुदारा इन बच्चों की हिदायत फरमा, इन सब को कौम का बेहतरीन सरमाया करार देना। खुदारा जो बीमार है उनको शिफाए कामिल आजिल इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक दफा मिलजुल के आप लोग सलवात भेज दीजिए।